आखिर कितना डिफरेंस होगा इन दोनों भाइयों के पहले ट्रैक्टर स्टंट में। मतलब निशु भाई और रोहित भाई ने जब अपना पहला स्टंट किया होगा तो किस भाई का पहला स्टंट मजेदार हुआ होगा, ये बात आप जानना चाहते हैं कि नहीं? अरे हाँ भाई हाँ। तो आज की यह वीडियो इसी टॉपिक पे है जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा इन दोनों भाइयों की जिंदगी का पहला ट्रैक्टर स्टंट वीडियो। ऐसा नहीं हो सकता। हाँ भाई, इनके जिंदगी का पहला ट्रैक्टर स्टंट वीडियो जिसे देखना आपका भी सपना होगा। तो चलिए फटाफट वो मजेदार वीडियो आपके सामने पेश करता हूँ, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी इन दोनों भाइयों को दिल से चाहते हैं तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले रोहित देसवाल का पहला स्टंट देखो और आप निशु भाई का देखो और कमेंट में बताओ किसने सबसे बेस्ट किया।